फ्रेंड, अगर आप सब्सक्राइब नहीं किया तो लाल बटन को प्रेस करें और प्रेस करें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन साथ साथ मिलता है। ईमेल नज़र आ रही है आपको, इसने अल्हम्दुलिल्लाह 3 एग्स लैंड किए हुए हैं। ये देखें, ये पहली प्रोग्रेस और एक इसने चिक्स भी माशाल्लाह से निकाला हुआ है। ठीक है, फिर वो आपको नेक्स्ट मकटी पे जा रहा हूँ। ये देखें, आपको ये नज़र आ रहा होगा, इसमें माशाल्लाह से ब्लीड की हुई है और इसमें चिक्स नज़र आ रहे हैं आपको। और ये मेल बैठा हुआ था, अभी ये मेल है, क्रस्टेड डबल राउंड क्रस्टेड मेल है। और इसके अलावा जी ये मेरे पास एक फीमेल है और इसने भी ये भी फ़िलहाल एग्स पे बैठी हुई है। ठीक है, हाँ जी। उसके बाद ये एक मटकी लगी हुई है, इस पर ये खाली है। और ये एक मटकी है, इसमें माशाल्लाह से 3 बिग चिक्स रेडी हो गए। और उसके अलावा जी आपको ये दिखा रहा हूँ बॉक्स की प्रोग्रेस, बॉक्स में क्या सीन है। और ये बॉक्स है, बॉक्स में ये फीमेल बैठी हुई है। इसने अभी तक क्या किया जी, अभी आपको पता चल जाएगा। इसने अभी एग्स ही है और इसमें ब्रीड्स नहीं है अभी। ठीक है, और इसे हम बंद करेंगे। ठीक है, आपने उसकी प्रोग्रेस देखी। और ये बॉक्स लगे हुए, बॉक्स में जाएंगे। इसमें क्या है जी, ये खाली है बॉक्स। इसमें क्या जी, इसमें फिर अच्छा ये फीमेल बैठी हुई है अंदर। ठीक है, इसने भी ब्लीड की हुई जी। ये देखें, ये जो आपके सामने एक सेटअप है, ये छोटा सा सेटअप है। इंशाल्लाह ताला भी करेंगे हम। ये देखें, मैं कोशिश करूँगा। ये देखें, फीमेल है फैलो की और इसने एग्स भी लैंड कर दिए हुए हैं। इसमें मेल डिस्टर्ब हो रहा है। और ये फिश की फीमेल मेरे पास पड़ी हुई है। देखें जी, इसने क्या किया, ये अकेली है। ठीक है।